हेलो गाइस, आपका इस वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। तो गाइस, जो हम ट्रैक्टर हाउस बनाया था उसमें मैंने बहुत कुछ मॉडिफिकेशन किया है, जैसे कि उसमें पेंट किया है, सीमेंट की दीवार खड़ी करी है, और जो हमारा खेत था वो थोड़ा इतना बड़ा था, अब मैंने इतना बड़ा कर दिया। और गाइस, मैंने काफ़ी ढेर सारी मॉडिफिकेशन की है, एक बार लुक जरूर से चेक करिए।